व्यूअर्स, कैसे हो आप सब। आई होप आप सभी अच्छे ही होंगे। मैं हूँ रिंगल और आप हैं अपने चैनल पर सिंपल लिविंग एंड हाई थिंकिंग विद रिंगल जैन। गाइस, आज आप लोग जैसे कि टॉपिक में पढ़ ही लिया होगा, आज मैं आप लोगों के लिए एक न्यू वीडियो लेके आई हूँ जिसमें मैं आपको दिखाऊंगी कि डीप क्लीनिंग फ्रिज की कैसे करते हैं। विंटर सीजन में जैसा कि आपको पता ही होगा, विंटर सीजन में काफी सारी प्रॉब्लम होती है। फ्रिज जो होते हैं वो कम यूज होते हैं, इस वजह से उसके अंदर काफी स्मेल आती है। तो मैं आपको आज जो फ्रिज की डीप क्लीनिंग बताऊंगी वो बहुत सस्ते तरीके से, बहुत सरल तरीके से, जो कि एक मिडिल क्लास फैमिली अफोर्ड कर सकती है ना। उसके लिए आपको ये लाना है वो लाना है, मतलब एक्स्ट्रा जेड कुछ भी नहीं करना है। तो मैं आपको आज दिखाऊंगी। पहले मैं आपको फ्रिज की जानकारी दे दूं। फ्रिज भी काफी तरीके के होते हैं। ज्यादातर नॉर्मली घर में डबल डोर फ्रिज, सिंगल डोर फ्रिज, दो ही तरह के पाए जाते हैं। बट कई कई घरों में 4 डोर फ्रिज, डबल ट्रिपल डोर फ्रिज भी यूज किए जाते हैं। बट मैं आपके आज जो आपके साथ शेयर करूंगी वीडियो, वो करूंगी डबल डोर फ्रिज की, क्योंकि मेरे घर सिंगल डोर और डबल डोर दोनों है। बट मुझे आज डबल डोर की सफाई करनी है तो मैं आपको उसकी शेयर करूंगी। सर्दियां होने की वजह से काफी दिनों से फ्रिज की सफाई नहीं हुई, क्योंकि कम यूज होता है इस वजह से। तो सबसे पहले मैं आपको नॉलेज दे दूं फ्रिज की, कि फ्रिज थोड़ी बहुत जितनी मुझे जानकारी मैं उसकी नॉलेज दे रही हूँ। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपके साथ इतना ही बोलूंगी, अगर आप मेरी वीडियो पर नए हो तो प्लीज जो वीडियो के नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन आएगा उसे जरूर दबाइएगा। वो एब्सोल्युटली फ्री है, उसका कोई भी चार्ज नहीं है। और अगर आपने सब्सक्राइब किया है तो उसके बगल में जो बेल बटन आ रहा होगा ना, लिली लिली वाला, उसे जरूर दबाइएगा, ताकि मेरी वीडियो की जैसे मैं वीडियो कोई भी डालूं उसकी तुरंत नोटिफिकेशन आपको जरूर मिल पाए। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। और लाइक करना तो बिल्कुल ना भूलिएगा और कमेंट करना भी बिल्कुल ना भूलिएगा, जो क्योंकि आप जो भी कमेंट करते हो मेरे लिए वो एक तरह का इम्प्रूवमेंट का काम करता है। आपके कमेंट और आपके सजेशन मेरे लिए बहुत बहुत वैल्यू रखते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। लेट्स गेट स्टार्टेड। तो गाइस, ये है मेरा फ्रीज और ये फ्रीज है वर्लपूल का। जैसे कि आपको यहाँ पर इसका पूरा सिंबल दिख रहा होगा, ये वर्लपूल का फ्रीज है। और ये है डबल डोर फ्रीज। जैसा कि आपको 1 डोर और 2nd डोर दिख रहा होगा, इसी से पहचान होती है डबल डोर की। और ये देखिए यहाँ पर लिख रहा है 6th सेंस डीप फ्रीज। ये 6th सेंस डीप फ्रीज है। इसके बाद लिख रहा है इसमें यहाँ पर स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन, ठीक है। और यहाँ पर एश्योर्ड रिबिलिटी, एश्योर्ड सेफ्टी। और इस यहाँ पर लिख रहा है 100% कॉपर वेल्डिंग कंप्रेसर्स, ठीक है। तो इसमें सब कुछ इसके बारे में प्रोवाइड कराया गया है। और इस पर लिख रहा है यहाँ पर 10 ईयर वारंटी। और बहुत स्लो लिख रहा है, ऑन कंप्रेसर ओनली टर्म्स एंड कंडीशन अप्लाई। गाइस, यहाँ से ये सारे छुटा दिए। बट ये 3 स्टार था। आपको जैसे रेड लेवल दिख रहा है यहाँ पे, ये था 3 स्टार पावर सेविंग्स। गाइस, इस पे सारी चीजें लिखी हुई है डीप में। मैं आपको दिखा दूं, पर आपको दिखेंगी नहीं, काफी सारे इसमें जो धूल वगैरह आती है उस पर। तो यहाँ पे लिख रहा है 306 यूनिट्स पर ईयर। तो ये 306 यूनिट्स पर लेता है। तो आज मैं इसकी सफाई करने वाली हूँ। मैंने पहले आपको बता दिया, 3 स्टार का मतलब होता है, 5 स्टार का मतलब होता है बहुत सेविंग करेगा ये लाइट की। 3 स्टार मतलब मीडियम से ज्यादा करेगा और 0 स्टार ज्यादा लाइट यूज करेगा आपके फ्रिज यूज करने में। तो पहले मैं आपको इसको दिखा देती हूँ। ये देखिए मेरा फ्रिज, जैसा कि आपको दिख रहा है, मैंने इसे बिल्कुल खाली कर लिया है। देखिए कितना कम यूज होने की वजह से देखिए अंदर से कितना काला सा, इसके अंदर काला काला ये जम गया है। और यहाँ मेरी बेटी ने नेल पेंट लगा लिए, तो आई थिंक ये तो छूटेंगे नहीं। बट देखिए यहाँ पर कितना गंदा हो गया है। तो ये इसकी ड्रॉल है, पहले वैसी आती थी थोड़ी नेट सी में, अब ये कांच की में आने लगी है। ये है इसकी जहाँ सब्जी रखते हैं, मॉइस्चराइजर कंट्रोल, हाई एंड लो हम इसे कर सकते हैं। नीचे एक्टिव डीओ के लिए, फ्रेग्रेंस के लिए दिया। देखिए कितना गंदा हो रहा है, काफी दिनों से ये वाला फ्रिज यूज नहीं हुआ,
इस वजह से देखिए कितना गंदा हो रहा है। तो इसकी करूंगी मैं सफाई। अगर ये गंदा नहीं होता तो मैं सफाई भी क्यों करती, ये भी बात है। और ये है इसका फ्रीजर, जो कि देखिए आपको इस तरह से कुछ दिखता है। डीप फ्रीज टेक्नोलॉजी है इसके अंदर, और ये अलग से इसमें रख सकते हैं। इसमें ट्विस्टर सिस्टम है, अगर आइसक्रीम आपकी जमी है तो इसको ट्विस्ट इस तरह से कर सकते हैं। और आपको ये सब है, ये सब मुझे निकालने हैं। तो ये फ्रिज मैंने आपको दिखा दिया, ये इस तरह से कुछ दिखता है। यहाँ पर डीप फ्रीज टेक्नोलॉजी, जैसे कि मैंने आपको बता दिया है, क्रिस्प आइस ट्विस्ट वाला सिस्टम है। यहाँ पर ये निकल सकता है, ये सब निकल जाते हैं इसके अंदर। तो गाइस स्टार्ट करते हैं डीप फ्रीज क्लीनिंग। सबसे पहले हम करेंगे इन सारी चीजों को निकाल लेंगे, तो पहले निकाल ले। तो गाइस मैंने यहाँ पर सारे जो भी थे इसके जो भी ट्रे वगैरह जो होती हैं वो मैंने एकदम निकाल ली है। फ्रिज मैंने जस्ट एकदम खाली कर लिया है ताकि मैं उसको अच्छी तरह से सफाई कर पाऊँ। सभी चीज़ मैंने ऑलमोस्ट निकाल ली है और उसके नीचे मैंने रख दी है। फ्रिज आपको दिख रहा है, खाली करने के बाद ही अच्छी तरह से सफाई हो पाती है, नहीं तो उसके सामान लगे हुए में सफाई नहीं होती है। मैंने यहाँ पर सफाई करने के लिए कोई साफ सा कपड़ा लिया है, पानी में डुबोकर मैं उससे सारे में गीला कर दे रही हूँ फ्रिज को। और एक तरफ मैंने किचन में गर्म पानी होने के लिए रख दिया है ताकि जो भी पानी हमें यूज़ में हो वो पानी हम लोग यूज़ कर पाएँ, गर्म पानी। और उससे जल्दी से जो स्पॉट्स वगैरह होते हैं वो जल्दी से साफ़ हो जाते हैं। गर्म पानी में भी सर्दी का टाइम है, इस वजह से जो स्पॉट वगैरह होते हैं वो काफ़ी मतलब जम गए होते हैं, इस वजह से स्मेल आने लगती है फ्रिज में। तो आप लोग फ्रिज में स्मेल आने के लिए आप लोग जल्दी जल्दी फ्रिज साफ़ कर सकते हैं और उससे ये होगा स्मेल नहीं आएगी फ्रिज में। और फ्रिज को थोड़ा सा दिन में कम से कम 1 घंटे चला लीजिएगा। ये बिल्कुल फ्रिज बंद करने से फ्रिज भी ख़राब होते हैं और उसके अंदर स्मेल भी काफ़ी आती है। तो यहाँ पर मैंने एक मग्गा ले लिया है और उसके बाद मैंने एक ब्लीचिंग पाउडर उसमें डाल लिया है। तो मैंने यहाँ पर मग्गे में बेकिंग पाउडर जो होता है, बेकिंग सोडा, मैंने उसका यूज़ किया है। बेकिंग सोडा डाल लिया है, नहीं तो आप ब्लीचिंग पाउडर का यूज़ कर सकते हैं। और मैंने यहाँ पर बेकिंग सोडा डाला है और आप नींबू भी डाल सकते हैं पानी में, और नींबू से भी सारे स्पॉट चले जाते हैं। मैं इसको अच्छी तरह से लगा रही हूँ एक टीथ ब्रश की हेल्प से। आप जो भी यूज़ नहीं होता हो टूथ ब्रश वो आप ले सकते हैं। मैंने उससे जो भी अंदर छेद वगैरह होते हैं अच्छी तरीके से मैंने उनको साफ़ करा है। उसमें अच्छी तरह से बेकिंग सोडा डाल लिया है और मैंने यहाँ पर गर्म पानी लिया है और उसमें डाल लिया है सर्फ। मैंने यहाँ पर सर्फ एक्सेल का यूज़ किया है, कोई सी भी सर्फ का यूज़ कर सकते हैं। और उसको अच्छी तरह से गीले एक कपड़े को उसके अंदर भिगो के सारे जो भी इसके स्टैंड वगैरह थे फ्रिज के आप अच्छी तरह से उसमें लगा दीजिए। और मैंने यहाँ पर साबुन और टीथ ब्रश से लगाकर और सारे जो उसमें छेद वगैरह थी मैंने उसमें अंदर से अच्छी तरह से लगा दिया है, लगा के रख दिए ताकि वो जो भी है उसके अंदर जो गंदगी भर गई है वो अच्छी तरह से निकल जाए। और मैंने इसी तरह से यूज़ करे हैं, इसमें टूथ ब्रश का यूज़ किया है, बेकिंग सोडा का यूज़ किया है। और यहाँ पर मैंने एक गंदे कपड़े का यूज़, मतलब साफ कपड़ा है उसे मैंने सर्फ में डाल लिया है और उसको अच्छी तरह से सारे में लगा रही हूँ उससे सर्फ को, ताकि जितने भी स्पॉट वगैरह है बेकिंग सोडा और इसको सबको मिलाकर मैंने कर लिया है। और जो फ्रिज पे लगाया था ओनली ऑन बेकिंग सोडा लगा दिया था ब्रश से, और ताकि वो सारा जो स्पॉट वगैरह में सब निकल जाए। और यहाँ पर मैंने फ्रिज में जो कि है सर्फ का यूज़ कर रही हूँ। अभी मैंने सारा सर्फ में लगा लिया है इसको सारे में, ताकि जो भी स्पॉट वगैरह है वो गल जाए सर्फ का यूज़ करके। तो मैंने यहाँ पर एक साफ अब गंदे से कपड़े से सारे में लगा लिए हैं, सारी चीज़ों पर एक साइड से रख दिया है लगाकर, ताकि जो भी स्पॉट वगैरह है वो फूल जाए। मैंने सभी चीज़ों पे लगा लिया है, आप भी इसी तरह से लगाकर एक साइड में रख दीजिए। और मैंने यहाँ पर लिया साफ पानी। अब मैं साफ पानी से कर रही हूँ सारे फ्रिज के ऊपर से फ्रिज के फ्रीजर से सारा मग्गे से सारा पानी डाल रही हूँ साफ, ताकि जो मैंने लगाया था सर्फ वगैरह जो फ्रिज के अंदर लगा दिया था वो बाहर आ जाए, निकल जाए, ऊपर से नीचे गिर जाए। ऊपर से नीचे गिरेगा फ्रीजर से तो फ्रिज के अंदर आएगा, और फ्रिज के अंदर आएगा तो मैं डबल प्रॉब्लम नहीं होगी। और मैं यहाँ पर सारे बर्तन हैं जितने भी मैंने इसमें सर्फ लगाया था मैं उनको साफ पानी में से धो रही हूँ। इस तरह से जल्दी धुल जाते हैं और फ्रिज जल्दी साफ़ हो जाता है, अदरवाइज़ बहुत टाइम लगता है। तो मैंने यहाँ पर साफ़ करती जा रही हूँ फ्रिज को
और धोती जा रही हूँ उससे। और देखिए फ्रीज मैंने अब थोड़ी देर के लिए बंद कर दिया था ताकि वो सूख जाए। और मैंने एक साफ सा सूखा सा कपड़ा लिया है और उससे मैं कर रही हूँ फ्रीज को पोंछ रही हूँ ताकि जो स्पॉट वगैरह ना बने। मैंने अच्छी तरह से सूखे से कपड़े को से पोंछ लिया है। आप भी कोई सूखा सा सूती कपड़ा ले लीजिएगा जिससे ये होता है कि जो पानी को सोख लेता है और जल्दी से सफाई हो जाती है। और मैं सारे पोंछ के वापस से फ्रिज में लगा दे रही हूँ। आप भी ऐसा करिएगा, न्यूज़पेपर का यूज़ भी करिएगा। मैंने यहाँ पर न्यूज़पेपर का भी यूज़ किया है। और अभी कांच के जो बर्तन वगैरह कांच के जो कांच के जो बर्तन वगैरह होते हैं, कुछ भी होता है आपके लिए किचन में, उससे न्यूज़पेपर से साफ करने से और ज़्यादा शाइन आती है। तो मैंने यहाँ पर जो भी कांच के थे उसके स्टैंड मैंने उसको न्यूज़पेपर का यूज़ करा है। और जो प्लास्टिक के स्टैंड थे वहाँ पर मैंने कपड़े का यूज़ करा है। जैसे कि ये कपड़े का यूज़ करा है मैंने यहाँ पर। और मैंने उन कांच के पर मैंने करा था न्यूज़पेपर का यूज़। तो मैंने यहाँ पर अभी कपड़े से पोंछ रही हूँ। पोंछ के गेट में लगा दे रही हूँ जिससे कि जल्दी जल्दी साफ हो जाए। और ये नीचे है जिसके नीचे डलिया है तो वो रखते हैं उसके लिए, सब्जी वगैरह रखते हैं उसमें। तो मैंने वो भी कपड़े से ही साफ करी है। और मैंने ऊपर फ्रीजर को भी पोंछ दिया है अच्छी तरीके से। और उसमें भी जो भी उसके स्टैंड वगैरह थे वो मैंने उसमें लगा दिए हैं, अच्छी तरीके से लगा दिए हैं। आप भी इस तरह से यूज़ करके सर्फ वगैरह का यूज़ करके 5 मिनट उसको देखिए। फ्रिज मैंने एकदम क्लियर साफ कर दिया है। देखिए कितना प्यारा लग रहा है, एकदम कलर साफ। तो गाइज आप बताइएगा आपको ये वीडियो कैसी लगी। और फ्रिज आप इस तरह से एकदम जल्दी से साफ कर सकते हैं। मैं फ्रीजर भी दिखा दूँ आपको कितना साफ हो गया है, देखिए। तो गाइज मेरे ये फ्रीज मैंने पूरा साफ कर दिया। जैसा कि आपको मैंने दिखा दिया मैं किस तरह से डीप फ्रीज की क्लीनिंग करती हूँ, डबल डोर की। मेरे पीछे आपको दिख रहा होगा। और नीचे का भी मैंने आपको पोर्शन दिखाई दिया है और ऊपर का भी दिखा दिया है। तो आप लोग अगर ये मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और उसके बगल में जो नोटिफिकेशन का बेल आता है उसे जरूर दबा दीजिएगा ताकि मेरी वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको जरूर मिल पाए। तो गाइज मैं ये वीडियो और ये वीडियो मैं एंड करती हूँ यहीं पर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, चलते हैं, बाय। प्लीज लाइक करना ना भूलिएगा और सब्सक्राइब करना भी ना भूलिएगा। तो बाय ऑल ऑफ यू, बाय, लव यू।